नमस्कार, कल्पनाज फिटनेस शैली में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे स्नोरिंग या खर्राटों के बारे में। यदि आपको खर्राटे आ रहे हैं तो आपको तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं होती, लेकिन आपके जो आसपास सो रहे होते हैं बेचारे बहुत अधिक परेशान हो जाते हैं और उनकी नींद पूरी नहीं हो पाती। तो आज जो मैं आपको एक छोटा सा उपाय बता रही हूँ, उसे यदि कर लेते हैं तो आप परमानेंटली इस खर्राटे से निजात पा सकते हैं। सबसे पहले तो यह जान लेते हैं कि कौन से कारण हैं कि हमें खर्राटों की प्रॉब्लम होती है। तो यदि आपको ऐसा लग रहा है कि बहुत अधिक सर्दी खांसी रहती है, हमेशा कफ की प्रॉब्लम है, नाक में यदि स्वेलिंग या पॉलिप की प्रॉब्लम है, इवन जो लोग बहुत अधिक अल्कोहल का सेवन करते हैं उन्हें भी खर्राटों की प्रॉब्लम होती है, तो आज मैं जो यह उपाय बता रही हूँ यह जरूर आप करके देखिए। क्योंकि जितनी ऑक्सीजन प्रॉपर हमें चाहिए, सांस लेने में हमें थोड़ी तकलीफ होती है, इसीलिए नाक और मुंह से यह आवाज़ निकलती है। और यह उपाय कर लेंगे तो आपको इस प्रॉब्लम से 100% छुटकारा मिल सकता है। तो मैं कल्पना राठौड़, एक्यूप्रेशर थेरेपिस्ट, डिप्लोमा इन अल्टरनेटिव मेडिसिन। इसके लिए आपको रात में सोने से आधे घंटे पहले 1 कप हल्का कुनकुना दूध ले लेना है, उसमें आधी चम्मच आपको हल्दी मिला देना है और 1 चम्मच उसमें शहद मिला लीजिए और फिर आप इसे घूंट घूंट कर पी लीजिए। इसके साथ में आपको थोड़ा सरसों का तेल लेना है और उसमें कपूर को पीस के डालना है और इस ऑयल से, इस मस्टर्ड ऑयल जिसमें आपने कपूर मिलाया है, उससे छाती पर बहुत अच्छी तरह से मसाज कर लीजिए। और फिर आप नेक्स्ट डे आपके साथ में जो आसपास सो रहे हैं इसका परिणाम जरूर आपको बताएंगे। मुझे जरूर कमेंट्स करके बताइए। और इस उपाय को आप जो दूध पी रहे हैं और यह मस्टर्ड ऑयल से आप मसाज कर रहे हैं, कंटिन्यूअसली कुछ दिन करना जरूरी है, क्योंकि यह खर्राटों की प्रॉब्लम 1-2 दिन की नहीं होती, बहुत लंबे समय से होती है। तो उपाय भी आपको कुछ लंबे समय तक करना चाहिए। रिजल्ट तो आपको फर्स्ट टाइम जब यह दोनों रेमेडी आप एक साथ करेंगे, नेक्स्ट डे उसके आसपास वाला जरूर आपको रिजल्ट बताएगा। स्वस्थ रहें, मस्त रहें, खुश रहें। चैनल को जो अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज सब्सक्राइब। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। नमस्कार।